वेलकम बैक इन अनदर वीडियो। आई होप आपको मेरा लास्ट वीडियो पसंद आया होगा, जो मेरा टेरेस गार्डन पे मैंने एक वीडियो बनाया था। और आपको मेरे पीछे मेरा जो गार्डन है वो थोड़ा सा दिख रहा होगा, बहुत सुंदर लगता है, बहुत खूबसूरत है। चलिए, सो आज का जो वीडियो है वो है एक हेल्दी टी हम कैसे बना सकते हैं। क्योंकि मैं गुड़गांव में रहती हूँ, एंड आई नो दिल्ली एनसीआर में अभी भी कोविड जो है वो बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो रहा है। और बहुत सारे लोग हैं जो पॉजिटिव हो रहे हैं। काफ़ी लोग हैं जिनको मैं पर्सनली जानती हूँ जो पॉजिटिव हुए हैं। अब बेस्ट है कि हम प्रिकॉशन लें, बिकॉज हमें नहीं पता इसकी वैक्सीन कब तक आने वाली है। और अगर इंडिया में वैक्सीन आ भी जाती है तो आम लोगों तक कब पहुंचेगी, वो कब मिलेगी। सो इसका अभी तक कोई आइडिया नहीं है। इसलिए आई नो हम सब बोर हो गए हैं, घरों में परेशान हो गए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अभी भी आप एहतियात बरतें, अभी भी आप सावधानी बरतें। और बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैं जो मेरा जो बिलीव है, मुझे लगता है अब ये जाता हुआ टाइम है। अब हमने सीख लिया है हम कैसे अपने इन हाउस रह सकते हैं, कैसे खुद को बचा सकते हैं, कैसे सेफ रह सकते हैं। लेकिन उसके साथ साथ ही हमारा जो डेली रूटीन है, जो लाइफस्टाइल है, उसमें बहुत सारे चेंजेस आना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला तो हमारा योगा है, एक्सरसाइज है जो हम घर पे कर सकते हैं। दूसरा है हमारा कुछ जो हम ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स हैं, ऑर्गेनिक लीफी वेजिटेबल्स है, वो हम घर पे ग्रो करें, ताकि बाहर से जो भी चीज़ें हैं वो हमें लेने की ज़रूरत ना आए। और सेकंड जो है, जैसे मेरी तरह बहुत सारे लोग हैं जो टी पर्सन्स हैं, जिनको बिना चाय जो नहीं रह सकते हैं। मुझे चाय चाहिए होती है हर मतलब सुबह और शाम दो टाइम, तो ऑब्वियसली मुझे चाय चाहिए होती है। सो जो टी पर्सन्स है वो कैसे खुद के लिए एक हेल्दी टी बना सकते हैं। तो, आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक टी की रेसिपी शेयर करूंगी कि हेल्दी टी हम कैसे बना सकते हैं। और इस कोविड वाले एनवायरनमेंट से बचाने के लिए तो मैं कह सकती हूँ कि वो एक बेस्ट टी आपके लिए होगी, जो आपको अंदर से आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगी। तुलसी ऑब्वियसली बेस्ट टू बेस्ट है, जो इस टाइम में हमें हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने में हेल्प कर सकती है। तो तुलसी हो गई, लेमन ग्रास है आपका। आप जैसे अजवाइन का जो पत्ते होते हैं आप वो यूज कर सकते हैं। एक बेस्ट है आप एलोवेरा का जूस जो है, अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा है तो वो, अदरवाइज आप एलोवेरा जूस भी ले सकते हैं। थोड़ा ले, बहुत ज़्यादा नहीं। कुछ लोग इसमें आंवला और एलोवेरा मिला के लेते हैं, तो आप वो भी ले सकते हैं। चलिए, अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये हेल्दी टी हम कैसे बना सकते हैं। बहुत सिंपल है। आई नो बहुत सारे लोग कहेंगे इसमें क्या जादू था, ये तो बहुत ही बेसिक और बहुत ही सिंपल थी। लेकिन फिर भी जो लोग बनाना चाहते हैं तो ये उनकी। चलिए, तो अब हम अपनी चाय बनाते हैं। सबसे पहले मैंने लिया चाय के लिए पानी। सबसे पहले पानी में मैंने चाय की पत्ती डाल दी है, और आज ये जो मैं लेमन ग्रास तोड़ के लाई हूँ, वो लेमन ग्रास को मैंने छोटा छोटा कट कर लिया है। मैं और इसको बिल्कुल छोटा छोटा कट करके इसके अंदर ये मैंने डाल दिया। साथ अच्छे से वॉश कर ले, पहले मैं धो चुकी हूँ उनको, अच्छे से वॉश कर चुकी हूँ, उसके बाद ही मैं यूज कर रही हूँ। और अब मैं ये इतनी तुलसी की लीव्स है और थोड़ा ले लेती हूँ, वो डाल रही हूँ छोटा छोटा। वो भी आप क्रश करके डाल सकते हैं, या आप इनको बहुत ही बारीक हल्का हल्का सा काट के भी डाल सकते हैं। मैं थोड़ा काट देती हूँ, ले लीजिए। अब मैं एक इतना टुकड़ा, ये कच्ची हल्दी है, मैं इतना सा एक टुकड़ा ले रही हूँ। साथ ही मैं ये अदरक का, फ्रेश अदरक जो है उसका छोटा सा टुकड़ा ले रही हूँ। तो अब मेरे पास दो चीज़ें हो गई है।
इसमें मैंने डाल दी हल्दी, लेमन ग्रास और अदरक डाल दी है, तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ छोटा सा टुकड़ा सिनेमन का। सिनेमन हेल्दी भी होता है, प्लस वो आपकी चाय को एक बहुत अच्छी खुशबू देता है। चाय में बहुत प्यारी सी खुशबू आती है। और एक मैं इसमें लौंग डालती हूँ। आप चाहो तो थोड़ा सा इसको क्रश करके भी डाल सकते हो या इसको तोड़ के डाल सकते हो। और बिल्कुल एक चुटकी जितना काली मिर्च का पाउडर। और अब इसको अच्छे से थोड़ा सा बॉयल आने के बाद इसमें थोड़ा सा दूध डाल के हम शुगर डाल सकते हैं। शुगर 1 स्पून से भी थोड़ी कम, जितनी भी आप शुगर पीते हो। मेरी चाय बन गई है और आप भी ट्राई करना। मैं अपनी सुबह और शाम की चाय अपने इसी छोटा सा जो टेरेस गार्डन है वहीं बैठ के एंजॉय करती हूँ। बहुत मज़ा आता है, सुकून मिलता है। और अपने पौधे देखती हूँ, चाय पीती हूँ, आराम से इनके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करती हूँ। चाय बहुत अच्छी बनी है और हल्दी का बहुत ज़रा सा टेस्ट आपको आता है, अदरवाइज आपको बहुत ज़्यादा फर्क नहीं नज़र आता है। और प्लस हेल्दी टी है, सो इसको ज़रूर ट्राई करें। और एटलीस्ट जब तक कोविड का बहुत ज़्यादा चल रहा है तब तक तो कुछ अपने जो डेली रूटीन है उसमें हेल्दी चीज़ों को शामिल करें। थैंक यू सो मच। स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, स्टे कनेक्टेड। लॉट्स ऑफ लव। थैंक यू। बाय। सो ये मेरा लेमन ग्रास का प्लांट है, जिसकी मैं कुछ पत्तियाँ जो हैं वो डेली तोड़ लेती हूँ अपनी चाय के लिए। और ये बहुत अच्छे से आराम से ग्रो होता है। तो ये दूसरा एक और भी मैंने लगाया हुआ है सिर्फ इसी पर्पस से। ये देखिए, ये मेरे सुंदर सुंदर फ्लावर्स इसके बीच में लगे हुए हैं। और इसके साथ साथ ही ये देखिए, ये तुलसी के मेरे पौधे हैं। तो थोड़ी सी मैं इसमें साथ साथ तुलसी भी ले लेती हूँ।